दोस्तों वीवो का T3 अल्ट्रा 5G स्मार्टफोन 12 सितंबर को वीवो की ऑफिशियल वेबसाइट और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल होने वाला है और बहुत लोग इसे खरीदने वाले हैं। सबसे पहले लोगों में डाउट है इसकी प्राइस को लेकर, क्योंकि वीवो की तरफ से अभी तक इसकी प्राइस कंफर्म नहीं हुई है। वीवो की तरफ से 19 अगस्त को वीवो V40 5G फ़ोन लॉन्च हुआ था और वीवो T3 अल्ट्रा 5G और वीवो V40 में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है सिवाय प्रोसेसर के। V40 की प्राइस